इसका साउंड थोड़ा स्मूथ था। रेस दिया है अभी जो है ना इसके साउंड में आ गया, थोड़ा सा कड़क आ गया, देखो कड़ कड़ कर भैया। ठीक है, अभी डैशबोर्ड पे जाते हैं, डैशबोर्ड पे चेक लाइट ऑन कर दी है कि नहीं कर दी है। ठीक है, अच्छा तो इसकी चेक लाइट अभी ऑन हो गई, देखिए ये। ठीक है, गाड़ी रेस भी नहीं ले रही। ठीक है, मैंने फुल रेस रखा हुआ है, गाड़ी रेस नहीं ले रही और अभी बंद हो जाएगी थोड़ी देर बाद। ठीक है।